भोजपुरी फिल्म अभिनेत्री अंजलि श्रीवास्तव का शव मुंबई के अंधेरी स्थित उनके घर में पंखे से लटका हुआ मिला। पुलिस के मुताबिक घर से कोई सुसाइड नोट नहीं मिला है, लेकिन पहली नजर में ये सुसाइड का मामला नजर आ रहा है। मुंबई पुलिस के मुताबिक अंजलि के घर वाले 2-3 दिन से उससे फोन पर संपर्क करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फोन नहीं उठा रही थी। अंजलि मुंबई में अंधेरी जुहू गली में कोस्टा कैफे के पास परिमल सोसाइटी में रहती थी। परेशान घर वालों ने मकान मालिक को फोन कर अंजलि से संपर्क करने की कोशिश की। सोमवार को मकान मालिक ने डुप्लीकेट चाबी से ताला खोलकर प्रवेश किया तो अंजलि का शव पंखे से लटका हुआ मिला। उसने साड़ी का फंदा बनाकर आत्महत्या कर ली।